शीर्षक लालची कुत्ता। एक समय की बात है। एक भूखा कुत्ता था। एक दिन उसे एक रसीली हड्डी मिली और वह खुशी से उसे अपने मुंह में ले गया। एक पुल पार करते समय उसने नदी में देखा और अपनी परछाई देखी, यह सोचकर कि यह एक और कुत्ता है जिसके पास बड़ी हड्डी है। वह जोर से भौंका, लेकिन जैसे ही उसने अपना मुंह खोला, हड्डी पानी में गिर गई। कुत्ते के पास कुछ नहीं बचा। उस दिन से उसने एक महत्वपूर्ण सबक सीखा, लालची मत बनो, नहीं तो जो तुम्हारे पास है वह भी खो सकता है।